शिव मंदिर में नंदी जी की पूजा करने के बाद बाहर खड़ी गाय को अंकल ने डंडा मार मार के भगा दिया। हर संडे नियम से भैरव बाबा के मंदिर जाते हैं, लेकिन गली के कुत्तों को पत्थर मार मार के भगाते रहते हैं। अंकल हमारे धर्म के बारे में एक बात नहीं समझे, जो इस गाने के माध्यम से मैंने समझाने की कोशिश की है। मूषक पे विराज गणेश हो या शंकर के प्यारे नंदी हो, भैरव के संग में श्वान हो या फिर देवदत्त पर कल की हो, खूंखार शेर है मैया का, कृष्णा है दीवाना गैया का, ईश्वर ने ही तो सिखा